हेलो फ्रेंड्स, मैं सूरज और मेरा यूट्यूब चैनल सूरज मैकेनिकल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, ये 2518 BS4 हाईवा है। इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है, ये 15 दिन से ये गाड़ी बिल्कुल यूरिया नहीं खा रही है। डीजल एग्जॉस्ट ऑयल बिल्कुल नहीं खा रहा है। सो किस रीज़न से ये नहीं खा रहा है उसी को चेक करने वाले हैं आज। तो इसमें चेक इंजन का लाइट भी आ रहा है और गाड़ी का खिंचाई बहुत कम हो गया है, मतलब पिकअप बहुत कम हो गया है। RPM तो सही उठ रहा है, मतलब पिकअप बहुत कम हो गया। सो इसी का बारे में चेक करने वाले आज। तो स्टार्टिंग में कोई ट्रबल नहीं है, एक सेल्फ में स्टार्ट हो जा रहा है और RPM भी 25-30 तक उठ रहा है। तो इसमें और एक फॉल्ट है फ्रेंड्स। इसमें क्या होकर रखा है, इसका फैन का वायर मतलब कोई लापरवाही से फैन में कपड़ा घुस के, जो गियर लीवर में कपड़ा डाला हुआ था, कपड़ा घुस के उसका फैन का वायर टोटली टूट चुका है। तो फैन का वायर टूटने से फ्रेंड्स क्या होता है, टेम्परेचर मीटर शो नहीं होगा सबसे पहले। उसका बाद में जो फैन है वो डायरेक्ट हो जाता है, मतलब गाड़ी का आवाज़ ज़्यादा हो जाता है। जो नॉर्मल आवाज़ रहता है गाड़ी का उससे हाई हो जाता है। तो उसको ध्यान रखना है, मतलब वो वायर टूटे ना। तो न्यू मॉडल गाड़ियों में दिया हुआ है, मतलब वो फैन का सेंसर लगा हुआ, फैन में सेंसर लगा हुआ है जो ऑटोमेटिक डिस्कस फैन है, उसमें सेंसर लगा हुआ रहता है। इतना टेम्परेचर के बाद फैन चालू होना है, मतलब एक्टिव होना है फैन, ऑटोमेटिक फैन है ये। तो उसका वायर टूट गया था। तो उसका तो छोड़िए, कोई बात नहीं। मेन रीज़न इसका एग्जॉस्ट ऑयल नहीं खा रहा है बिल्कुल। तो इसका फ्यूज़ चेक करने वाले फ्रेंड्स। फ्यूज़ बॉक्स इसका यहाँ पे है। सो फ्रेंड्स, इसका फ्यूज़ बॉक्स सिंगल ही है। जो न्यू मॉडल आ रहा है अभी, उसमें जो एग्जॉस्ट लाइन का फूल है DPF का, वो नीचे एक्स्ट्रा से दिया हुआ रहता है। सो इसमें तो एक ही बोर्ड है। सो फ्रेंड्स, फ्यूज़ तो चेक कर लिया मैंने, सब फ्यूज़ टोटली ओके है। ओनली इसमें नॉक सेंसर का फ्यूज़ लगा हुआ है, बाकी एग्जॉस्ट लाइन का कोई फ्यूज़ नहीं है। सो फ्रेंड्स, अभी ये डोजल यूनिट को खोलने वाले हैं, ऊपर कवर को। तो उसमें देखने वाला है मोटर में करंट आ रहा है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, ये कवर खोल दिया मैंने, जैसे देख सकते हैं ना। कवर खोल लिया फ्रेंड्स। इसमें वोल्टेज चेक करने वाले हैं फ्रेंड। इसमें क्या रहता है, एक वायर में 24 वोल्ट और एक वायर में 5 वोल्ट कंटिन्यू रहता है। तो मोटर एक्टिव नहीं होता है फ्रेंड्स। जो नॉक सेंसर और टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ है एग्जॉस्ट पाइप में, वो जब नॉक्स हो रहा है, मतलब पोल्यूशन हो रहा है, वो सिग्नल भेजता है ECU को। और टेम्परेचर, कितना टेम्परेचर है एग्जॉस्ट में, वो दो सेंसर ECU को सिग्नल भेजता है। ECU फिर ये मोटर को एक्टिवेट करता है, मोटर चालू होता है, फिर तो इसको चेक करने वाला है दो वायर में करंट प्रॉपर है कि नहीं है। बाकी तो चेक हो नहीं पाएगा, का है बाकी नहीं, उसको देखने वाले हैं। मीटर के द्वारा देखने वाले हैं करंट इसमें कितना है। 24 वोल्ट का आसपास होना चाहिए। 23.5 या 24 वोल्ट से ऊपर 26 इसका आसपास होने से हो जाएगा। तो मल्टीमीटर में थोड़ा प्रॉब्लम है, इसको ऑफ करके ऑन करना पड़ेगा। तो जैसे वायर में लगाया मैंने, देख सकते हैं। तो 24-26 वोल्ट दिखा रहा है, ये 27। तो करंट प्रॉपर आ रहा है इसमें। तो दूसरा वाला भी वायर है फ्रेंड्स, इसमें 5 वोल्ट करंट आना चाहिए। तो मैं इसको तो चेक कर लिया मैंने, 5 वोल्ट प्रॉपर आ रहा है इसमें, क्योंकि ऑडियो तो बाद में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो थोड़ा मल्टीमीटर दिक्कत कर रहा था, तो उसको थोड़ा सही करके चेक किया। 5 वोल्ट प्रॉपर आ रहा है इसमें। तो अभी ऐसे बता रहा है, मैंने चेक कर लिया था, 5 वोल्ट बिल्कुल सप्लाई आ रहा है इसमें।
सो इसको चेक कर लिया था मैंने फ्रेंड्स, इसमें करंट आ रहा है 5 वोल्ट। मल्टीमीटर थोड़ा दिक्कत दे रहा था। 5 वोल्ट सप्लाई आ रहा है इसमें 4.9 के आसपास। तो फ्रेंड्स अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ लिपोर्ट न्यू मॉडल गाड़ियों का। तो फ्रेंड्स उसको तो देख लिया, करंट प्रॉपर्ली आ रहा है। और इसका जो यूरिया का इंजेक्टर है उसको खोल के देखने वाले हैं कि वो ब्लॉक तो नहीं है। कभी कभी हो जाता है ख़राब, ब्लॉक हो जाता है फ्रेंड्स, मतलब यूरिया डायरेक्ट यूरिया जो ब्लॉक हो जाता है। तो देखा मैंने इसको क्लीन करके फ्रेंड्स, तो ये बिल्कुल ओपन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है इंजेक्टर में, बिल्कुल ओके है ये। सो मैं इसको लगा के अभी स्प्रे करने वाले होते कि नहीं, डायरेक्ट इसमें आ रहा है। तो खाली हवा ही आ रहा है तो मतलब इसमें जो सिस्टम चालू होगा लिमिट का, उसको चालू होने के लिए मिनिमम 50 से 90 के आसपास टेम्परेचर होना जरूरी है। काफ़ी रख दिया कि गाड़ी गर्म होने से ही एक्टिवेट होगा मोटर। तो फ्रेंड्स ये स्प्रे नहीं कर रहा इंजेक्टर, क्योंकि ज़्यादा गाड़ी गर्म करना भी रिक्सी हो जाएगा। इसको लोड करके चेक करने वाले हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।